الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله قابل التكريم عزت ماب جميع مشايخ جميع اهل علم احباب خصوصا قابل التكريم عزت ماب صاحب زادہ سید احمد صادری صاحب دام اشرف عزت ماب استاد الاساتذہ پروفیسر ڈاکٹر طاہر حمید تنولی صاحب قابل التكريم قابل احترام عزت ماب پروفیسر ڈاکٹر ہمایوں عباس شمس صاحب عزت ماب محترم ڈاکٹر عطاء المصطفیٰ صاحب ڈاکٹر محمد ادریس لودھی صاحب اور میرے بہت ہی مکرم و محترم عزت ماب ضیاء النبی صابری صاحب دیگر جمیع احباب اللہ کریم کی بارگاہ قدس میں دعا ہے وہ اس عظیم و شان روحانی تصوف سیمینار کو اپنی بارگاہ قدس میں قبول فرمائے اور اس کے جتنے بھی فوائد و ثمرات ہیں ان سب سے ہمیں استفادہ کی دولت عطا فرمائے ناچیز کو جو ٹاپک دیا گیا ہے وہ ہے خدمت خلق رضا الہی کا ذریعہ ابتدا میں جب ہم پڑھتے ہیں یہ وہ عظیم کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں متقین کے لیے ہدایت ہے اور وہ لوگ جو غیب پہ ایمان لاتے ہیں نماز ادا کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ایک وصف ساتھ بیان کیا گیا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتے ہیں دینے والا تو وہی ہے اس کے دیے ہوئے میں سے ہی دینا ہے تو جو اس کے دیے ہوئے میں سے آگے بانٹتا ہے وہی حقیقی صوفی ہوتا ہے صوفیہ کے ہاں ایک لفظ بڑا مستعمل ہے ایک جملہ اللہ یوتی من یوتی اللہ اسے عطا کرتا ہے جو عطا کرتا ہے بانٹنے والے کو وہ دیتا ہے تو خدمت خلق بنیادی طور پہ بالکل قرآن مجید کے ابتدا میں ہی ہے کہ جو رزق سے مراد صرف کھانا پینا نہیں ہوتا علم بھی رزق ہے جو اس کو بانٹتا ہے ولایت بھی رزق ہے جو اس کو بانٹتا ہے تقوی و طہارت بھی رزق ہے وہ تمام اخلاق حسنہ جو انبیاء کرام کی طرف سے ہمیں ثمرہ کے طور پہ امتوں کو عطا کیے گئے وہ اخلاق حسنہ کو آگے بانٹنا یہ رزق ہے اور رب کی طرف سے عطا کردہ اس رزق کو بانٹنے والا وہی حقیقی صوفی ہوتا ہے اور تصوف سیمینار کا اصل مقصد بھی یہی ہے کہ اخلاق کثیفہ و رذیلہ وہ ہم سے دور ہو جائیں اور انبیاء کے اخلاق حسنہ ان کی کچھ چمک ہم تک پہنچ جائے اور وہ ہم آگے بانٹ سکیں قرآن مجید فرقان حمید میں مختلف مقامات پر اس طرف ہمیں ہدایت دی گئی ہے کہ آپ یہ کام کریں مثلا 15ویں پارے میں جہاں پہ خاص طور پہ والدین کا ذکر ہوا وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا تو آپ اس رکوع کو دیکھیں گے تو 16 آیات میں 14 اصول بیان کیے گئے ہیں اور ان 14 اصولوں میں سے پہلا اصول ہے وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ عبادت اسی کی اس کے بعد آگے جو 13 اصول بیان کیے گئے ہیں وہ 13 کے 13 اصول خدمت خلق سے متعلق ہیں لوگوں کی خدمت لوگوں کے ساتھ اب آپ دیکھیں سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور کی سیرت طیبہ ہے ابھی اعلان نبوت نہیں فرمایا آپ نے اور پہلی وحی اترتی ہے
हजरत जनाब सईदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा आपको हुजूर आके बताते हैं जम्मिलूनी जम्मिलूनी, मुझे कंबल उड़ा दो, पसीने के कतरात चमक रहे हैं। तो सईदा खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा समझ गए कि आज कोई खिलाफ़े मामूल कोई वाकया है। इसमें भी दर्स है पूरी कायनात की खवातीन के लिए, बहसियत शौहर बहसियत बीवी, अगर आपके शौहर बाहर से आए हैं तो उनके चेहरे से मामलात का अंदाज़ा लगाना कि किस कैफियत में है ये समझना, और फिर सबसे पहले उस कैफियत से उन्हें निकाल कर उन्हें खुशी की खबर देना। तो जब देखा कि कुछ तबीयत में एक परेशानी सी है तो फौरन आगे से तवज्जो बांटते हुए क्या कहा, अर्ज किया या रसूल अल्लाह या हुजूर, अभी ऐलान नबूवत नहीं किया, अर्ज किया आप क्यों परेशान हैं। हुजूर ने फरमाया ये चीजें उतरी हैं तो इन्नकल तसिलुर रहम व तहमिलुल कल व तुक्सिबुल मादून व तुक्रियत दीफ व तुईनु अला नवाइबिल हक। हुजूर आप क्यों परेशान हैं, आप तो रिश्तों को जोड़ने वाले हैं, बोझ उठाने वाले हैं, लोगों के गम बांटने वाले हैं, लोगों के बोझ उठाने वाले हैं, बेरोजगारों को रोजगार देने वाले हैं। कभी कोई मेहमान आपके दर से खाए बगैर नहीं गया, खाली नहीं गया, और हक के रास्ते में जो भी मसाइब आए तो आप मददगार हैं। अब ये पांचों चीजें जो हैं इनका ताल्लुक खिदमत खल्क से है। तो ऐलान नबूवत भी अभी नहीं हुआ और उससे पहले भी हजूर की जो सीरत है वो इन पांच बातों से चमक कर सामने आ रही है। और इसी तरह हजरत जाफर तैयार, हजरत जाफर तैयार रदी अल्लाह ताला जब गए तो उन्होंने नजाशी के दरबार में जो हजूर की शान में खुतबा पढ़ा उसमें भी यही बातें थी, बात यही थी अय्युहल मलिक इन्ना कुन्ना हमारा तो हाल ही बहुत बुरा था, आप मजमूई मुआशरे की बात कर रहे हैं और हम में से जो ताकतवर होता था वो गरीब का हक दबा जाता था, सारी बातें करके वहाँ के जितने भी अखलाक रजीला थे वो बयान करके फरमाया, फिर अल्लाह करीम को हम पे रहम आया, हत्ता बाथ अल्लाह इलैना रसूलन मिन्ना, फिर अल्लाह करीम ने अपना रसूल हमें भेज दिया। तो आप अलैहिस्सलाम की जो तालीमात थी वो जब बयान की तो वो क्या थी कि आप अलैहिस्सलाम ने हमें खैर की तलकीन की, हमें हराम से रोका, अक्ल माल यतीम यतीम का माल जो है खाना उससे रोका, कस्फुल मुहसनात और पाक दामन औरतों पे इल्ज़ाम लगाने से रोका, यतीम के साथ हुस्न सलूक का हुक्म दिया, लोगों के दुख बांटने का हुक्म दिया। तो ये जब हुजूर के अखलाक हसना बयान किए जिनका ताल्लुक खिदमत खल्क के साथ था तो नजाशी जो है वो फौरी तौर पे उसका दिल आपकी तरफ मायल हो गया। इसी तरह आप अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा में जो कौली अहादीस है उनमें भी यही है, फेली अहादीस में भी यही है, अर्ज किया गया अय्युल आमाल अहब्बु इंदल्लाह, हुजूर आमाल में सबसे अच्छा अमल कौन सा है, महबूब अमल अल्लाह ताला की जाते व बरकात को जो सबसे महबूब अमल हो वो कौन सा है। तो आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया सरूरुन तुदखिलहु अला कल्बि मुस्लिमिन, अगर किसी मुसलमान के दिल में खुशी दाखिल कर दी तो ये सबसे अच्छा अमल है। और यही उसलूब हम देखते हैं खिदमत खल्क का हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सहाबा इकराम में, हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु जमात करवा के बाहर आते हैं तो मदीना तय्यबा की छोटी छोटी बच्चियाँ अपनी बकरियाँ लेकर मस्जिद नबवी शरीफ के बाहर कतार में खड़ी हैं और खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु से कहती हैं कि ये हमारी बकरियाँ हैं इनका दूध धो के दे दीजिए। तो खलीफा वक्त वो ये खिदमत भी कर रहे हैं। हजरत जनाब उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु अब मुतालबा है कि जी बड़े प्रोटोकॉल के साथ जाइए, आप फलस्तीन का सफ़र है और जो अपना ग़ुलाम है उसको आपने ऊपर बिठाया हुआ है सवारी पे और ख़ुद मुहार पकड़ी हुई है। और सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन की ज़िंदगी का एक एक लम्हा आप देख लें,
गुलामों को आज़ाद कर रहे हैं, आने वालों को खाना खिला रहे हैं, खिदमत कर रहे हैं। पानी की ज़रूरत है तो आप कुएं खरीद के दे रहे हैं, और हज़रत मौलाना शेर खुदा करम अल्लाह वजल करीम की खिदमत खलक पर तो कुरान मजीद की आयात है। खुद भूखे हैं, रोज़ा रखा हुआ है, वयुतइमून अत्ताम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा, खाना गुरबा फ़ुक़रा मसाकीन यतामा उनको तकसीम किया जा रहा है। और जमी सूफिया इकराम, जब हम उनकी ज़िंदगी का मुताला करते हैं, और या मेरे अकाबरीन मेरे असातिज़ा अहले इल्म तशरीफ़ फरमा हैं, इनकी मौजूदगी में मेरा कुछ कहना तो बनता ही नहीं है, मगर इन्हीं का पढ़ाया हुआ सबक हज़रत दाता गंजबख्श अली हजवेरी रहिमहुल्लाह, आप कशफुल माजूब देखिए, इतना खर्च करते थे कि बसा औकात कर्ज लेना पड़ता कि कोई खाली ना जाए। कर्ज लेकर हत्ता के एक मरतबा तो ये हाल हो गया कि कर्ज भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया, तो फिर एक सूफ़ी साहब एक बुज़ुर्ग उन्होंने कहा कि आप अल्लाह ताला की ज़ाते बरकात वही है सब की कफालत करने वाली, आप ना बने तो जितना अल्लाह ताला ने आप पे कर्म किया हुआ है उसके मुताबिक आप करें, आप इससे ज़्यादा कर्ज ले लेके ये ना करें। तो हज़रत साहब फरमाते हैं फिर उसके बाद मैंने मामूल के मुताबिक जो अपनी सखावत थी वो जारी रखी। तो इससे आप देखें, आगे आप देख लें हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहिमहुल्लाह, तो सिलसिला आलिया चिश्तिया में तो बड़ी ख़ास तौर पर ये बरकतें शामिल हैं। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रज़ी अल्लाह ताला वारदान, आपका वो खूबसूरत जुमला जिसका ताल्लुक खिदमत खल्क से है, आप फरमाते हैं कि इंसान को तीन वस्फ अपनाने चाहिए, और वो तीन वस्फ किन से लेने चाहिए? आप फरमाते हैं एक वस्फ उसके अंदर सूरज से लिया हुआ हो, सूरज वाला वस्फ हो, एक दरिया वाला वस्फ हो, और एक ज़मीन वाला वस्फ हो। तो सूरज वाला वस्फ आप फरमाते हैं सूरज सब पे शफीक है, उसकी शफकतें सब पे बराबर। तो बंदे मोमिन को भी ऐसा होना चाहिए, वो बगैर किसी तकसीम के सब पे अपनी शफकतें बरसाए, सबको खैर बांटे, सूरज की तरह शफीक हो, दरिया की तरह सखी हो, उसकी दहलीज पे जो भी आ जाए वो पानी पी के जाए, वो ये ना देखे कि इसका रंग क्या है, इसका नसब क्या है, इसका मसलक क्या है, वो सबको फैज़ दे, और उसकी तवाज़ो और उसकी आजजी ये ज़मीन की तरह हो, वो इज़्ज़ो इंकिसार का पैकर हो। और हज़रत बाबा समासी रहिमहुल्लाह सिलसिले आलिया नक्शबंदिया के बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुजरे हैं, वो आजजी पे मिसाल देते हुए कहा करते थे, आप फरमाते थे ये जितने बड़े बड़े बुलंद दरख्त हैं तो उन पे फल छोटे होते हैं। यहाँ पे बड़ी खूबसूरत मिसाल दी उन्होंने, वो फरमाते हैं कि खजूर को देख लें, बेरी को देख लें, कितनी बड़ी है और बेर छोटा सा है, तो जिन्होंने अपने आप को बड़ा समझा उन पे फल छोटा लगा, और जिन्होंने आजजी से अपने आप को झुका दिया ज़मीन पे लेट गए तो उन पे फल बड़ा लगा। तो मिसाल देते हैं कद्दू की, मिसाल देते हैं वो खरबूजे की और तरबूज की और इस तरह कुछ चीज़ों की। और अगली बात इससे भी खूबसूरत, वो फरमाते हैं कि वो जो बड़े बड़े दरख्तों के ऊपर फल लगे हुए हैं उनके ऊपर खाने वाली जो एलिमेंट है वो कम है और गुठली ज़्यादा है, खजूर है, बेर है, आम है, तो फरमाते हैं जो ज़मीन पे लेट गए तो उनके अंदर गुठली कम रखी गई, छोटी, यानी तरबूज को देख लें कि उसके अंदर बीज कितना सा है और असल जो मवाद है वो कितना है जो मुफीद है। और अगली बात इससे भी खूबसूरत कर दी, कहने लगे जिन लोगों ने जो ज़मीन के ऊपर रहे उनका हाल ये है, और जिन्होंने अपने आप को मख्फी कर दिया, छुपा दिया और इजहार होने ही ना दिया, तो फरमाते हैं उनमें रब ने गुठली रखी नहीं। मसलन गाजर है, मूली है, वो इस तरह से इन चीज़ों से मिसाल देते हैं कि उनका इज्जो इनकिसार इस दर्जे पे। लेकिन इसके साथ साथ हुजूर बाबा जी करमा वाले सरकार रहमतुल्लाह आप फरमाया करते थे कि
अल्लाह करीम ने कुरान मजीद वो बिस्मिल्लाह से शुरू किया है, बा बा से, हरफ बा से। तो इसकी तफसीर में कहते हैं कि अलिफ से क्यों शुरू नहीं किया, बा से क्यों शुरू किया है? तो वो कहते हैं चूँकि बा जो है ना ये लेटी हुई है, इसमें आजजी है। तो कुरान के दरवाजे पे भी जो इज्जु इनकिसार के साथ आएगा तो कुरान अपना नूर उसे अता करेगा। तो उन्होंने कहा हुजूर ये तो ठीक है, कुरान मजीद बा से शुरू होता है, मगर पढ़ते हुए हम आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम भी तो पढ़ते हैं, तो आउज़ु में तो शुरू में अलिफ है। तो फरमाया हाँ, जहाँ पे बा है उसके आगे अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम है। तो जब रहमान और रहीम, जब अल्लाह की सिफात और अल्लाह की ज़ात और ये चीज़ें सामने हों तो वहाँ पे आजज़ी इनकिसारी करनी है। अम्बिया हों तो आजज़ी इनकिसारी करनी है, औलिया हों, वालिदैन हों तो वहाँ इज्जु इनकिसार से पेश आना है। जहाँ अलिफ है वहाँ आगे है मिनश्शैतानिर्रजीम। तो जहाँ शैतानी फितने हों, जहाँ दज्जाली फितने हों, जहाँ इस किस्म के, तो वहाँ पे नहीं लेटना, वहाँ अलिफ की तरह खड़े होकर डट के मुकाबला करना है। हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ात बरकात, आपसे बड़ा सूफ़ी कौन है? और बर्रे सगीर के जितने बड़े बड़े सूफ़ी हैं, आप इनका वो काम भी देखें, जब कुफ्र व इर्तिदाद की आंधियाँ जिस वक्त चलीं तो उस वक्त इनका जो अंदाज है वो हज़रत मुजद्दद अल-फ़ैसानी की सूरत में आप देख लें किस अंदाज में काम करते हैं। तो ये दूसरा पहलू भी है। आप देखें कि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहिमहुल्लाह, आपके आगे जो खुलफा का सिलसिला है और उनमें बर्रे सगीर में बहुत बड़ी अजीम हस्ती हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजशकर रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनका सारे का सारा पैगाम मोहब्बत का पैगाम है। आपको किसी ने कैंची तोहफे में दी, हज़रत बड़े अच्छे लोहे की कैंची है, तो आपने फरमाया मुझे कैंची ना दो, मुझे तोहफा देना है तो मुझे सुई दो। कैंची का काम काटना है, सुई का काम जोड़ना है। तो जोड़ने वाले, उम्मत को जोड़ने वाले बने, हम कोशिश करें उम्मत को आपस में जोड़ने वाले बने। येगा वो हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहिमहुल्लाह, आपने जब कहा था कि हजूर हम दोनों में से जो भी दुनिया से पहले जाए तो वो दूसरे को इशारा करे कि वहाँ कौन सा सिक्का है राइजुल वक्त, वहाँ कौन सा चल रहा है, किस नेकी की अगले जहान में बड़ी वैल्यू है। तो हज़रत बाबा फरीद रहिमहुल्लाह पहले तशरीफ़ ले गए, हालांकि उम्र काजी हमीदुद्दीन नागौरी आपकी ज़्यादा थी। तो जब वो आए मज़ार शरीफ पे हाज़िरी दी और ख़त लिखा कि हजूर चश्मे इनायत फरमाइए, अपना वादा पूरा कीजिए और बताइए वहाँ क्या देखा जा रहा है। तो जब बाद में आपने वो ख़त उठा के देखा तो नीचे वो शेर लिखा हुआ था जिसका ताल्लुक भी खिदमत खल्क से है, जुमला फ़नून शेख न यरजन बनीम खस, राहत बदिल रसां के हमी मशरबस तो बस। बड़े बड़े फ़नून यहाँ आके देखा है, एक कख जितनी हैसियत नहीं है, और यहाँ क्या देखा जा रहा है, राहत बदिल रसां कि हम ही मशरबस तो बस। दिलों का ख्याल कितना रख के आया है, जिस बस्ती जिस इलाके जिस करिए में तू रहता था वहाँ पे तू लोगों के लिए कितना फ़ायदा मंद था, खैरु नास में अनफाउ नास, इस पे कितना अमल था। और यही उस हदीस पाक में भी इशारा होता है, जब एक नेकी रह गई तो पता चला भी नेकी इसकी एक कम है, तो कहा भी एक नेकी कम है, अब किसी से मांग के ले आओ हशर के मैदान में, तो एक नेकी की तलाश में निकलेगा, कोई उसको एक नेकी नहीं देगा, हत्ता के आखिर में एक शख्स आएगा और कहेगा जी आप क्यों परेशान है जी, मेरे पास तो एक ही नेकी है। और आपके पास, उसने कहा मेरे पास एक कम है, तो कहा चलो ठीक है, मैंने तो बख्शे जाना नहीं, मेरे वाली नेकी तुम ले लो, तुम तो जाओ ना जन्नत में, तुम तो बख्शे जाओ। वो जाके अर्ज करता है या अल्लाह वो मुझे नेकी मिल गई। तो अल्लाह करीम फरमाता है तुझे नेकी दी किसने, ये तो हशर का मैदान है, पता तो है उसको किसने दी है, और मेरा तो अकीदा है भेजा भी उसी ने है कि इसका काम बनाया जाए किसी तरीके से, बुला के नेकी दी गई उसे। हाँ भाई किसने दी, या अल्लाह इसने दी है। हाँ भाई तुझे नेकी की जरूरत नहीं थी, या अल्लाह मेरे पास एक ही थी, तो मैं समझ आई उसके पास तो हजारों नेकियां हैं, एक कम हुई है तो ये बंदा दोजख में जाएगा एक, तो मेरे पास तो है ही एक, तो मैंने तो बख्शे जाना नहीं, चलो तेरे बंदे का भला हो जाए। फरमाया अच्छा तू बंदा होके बंदों का भला करता है, तो मैं रब होके तुझ पे भला क्यों ना कर दूं। तू बंदा होके बंदों का भला करता है, तो उस एक नेकी की वजह से नसाई शरीफ में जाके मुझे वो नेकी भी मिल गई कि वो नेकी कौन सी थी, वो जो एक उसके पास नेकी थी। तो इमाम नसाई फरमाते हैं वो नेकी ये थी कि वो लोगों को कर्ज दे दिया करता था,
और जिस दिन का वक्त होता था कि फलां तारीख को भाई तुमने ये कर्ज वापस करना है, तो उस दिन अपने गुलाम को भेजता था कि जाओ उस बंदे से वो कर्ज वापस ले आओ, मगर जब उससे मुतालबा करना तो नरमी से करना। नरमी बहुत बड़ी चीज है। इन्नल्लाह रफीकुन व युहिब्बुर रिफ्क, रब वो नरम है और नरमी पसंद करता है। व युअती अल रिफ्क, और नरमी करने वालों को अता करता है। तो जिस वक्त वहां पे गए, अब आप देखें कि अल्लाह तबारक व ताला की ज़ाते बबरकात कितनी करीम है। वो एक नेकी का उसके दिल में डाल दिया, जाओ भाई उससे जाके वो पैसे वापस लेना, लेकिन नरमी से मुतालबा करना। अगर ना दे सके तो टाइम और दे देना, जाके बात की टाइम और फिर भेजना। अब भी अगर उससे पैसे ना बने हो तो लड़ना नहीं, तलख बात नहीं करनी, आगे टाइम दे देना। अल्लाह ताला फरमाता है, तू ये बता बंदे, तू उसको रियायत क्यों देता था, आगे टाइम क्यों देता था? तो वो कहता है, या अल्लाह मैं उसे रियायत इसलिए देता था ताकि तू क्यामत वाले दिन मुझे रियायत दे दे। तो अल्लाह ताला फरमाता है, अच्छा तेरा मेरे बारे में ये गुमान था, ये हुस्ने ज़न था, जाओ तूने उसे रियायत दी, मैंने तुझे रियायत कर उस एक नेकी की वजह से। यानी बंदों के साथ ये जो हुस्ने सलूक है, खैर का मामला है, इनकी खिदमत है, ये उस करीम ज़ात को बड़ी पसंद है। और ये बंदों से मोहब्बत, ये सूफिया की मजलिस, इनकी सोबत में सबसे जो बड़ी चीज़ हमें मिलती है वो लोगों का एहतराम है, इंसानियत का एहतराम है, एक दूसरे का हया है। ये जो हिफ्ज़ मरातब है आज, ये बड़ा ये छोटा, आज आप यूरोप में चले जाएं, आप बाहर देखें, इससे तो उनकी तहजीब जो है, तुम्हारी तहजीब अपने खंजर से आप ही खुदकुशी करेगी। जो शाख नाजुक पे आशियाना बनेगा, नापायदार होगा, वो इसलिए नापायदार है कि हिफ्ज़ मरातब नहीं है। हकूक की जंग है जी, मेरा हक ये है, अपने अपने हक के ऊपर एक दूसरे से लड़ाई कर रहे हैं। और इस्लाम कहता है नहीं, ये बड़ा है, ये छोटा है, इसका एहतराम ये है, इसकी इज्जत ये है। इन चीज़ों का हजरत मियाँ शेर रब्बानी, मियाँ शेर मोहम्मद साहब शर्कपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप बैठे हुए हैं और एक चौधरी साहब आए, तो आपने, आपका तरीका था जो भी आता था आप लंगर पहले खिलाते थे, और सूफिया क्या यही होता है आज भी। हजरत किबला सूफी मोहम्मद यूनुस साहब साबिरी रहिमहुल्लाह ताला अला कब्री वाला जसदी, आपका भी सारी ज़िंदगी यही मामूल रहा और उनके खानवादे में भी यही सिलसिला खैर चल रहा है। तो हज़रत मियाँ साहब आपके पास जब वो चौधरी साहब आए, तो आपने फरमाया भी लंगर कराओ इन्हों पंजाबी में। तो वो दाल रोटी लेके आए लंगर, तो बाहर उसका जो मुलाजिम था चौधरी साहब का, वो बाहर खड़ा था। तो आपने फरमाया भाई तुम ही आ जा, भाई तुम ही खा नाल। चौधरी साहब कहने लगे, नहीं जी इन्हें नहीं आना, ये साडा कमी है, तो कमी चौधरी के नाल बह के नहीं खाता साढ़े इलाके। तो आपने फरमाया, अच्छा ये तेरा कमी है। तो आपने फरमाया भाई मेरा लंगर ले आओ। तो वो एक बर्तन में आपका लंगर लेके आ गए। तो आपने उसे आवाज दी, आ भाई तू इत्थे बह मेरे नाल खा। उसको साथ शामिल करके आप फरमाने लगे, तू चौधरी साहब दा कमी ते मैं नबी पाक दा कमी, मैं हजूर का कमी हूँ, तू चौधरी साहब का कमी है। तो मिल गया आपने। ये सूफिया ने ये जो तबकाती तकसीम और ये तफरीक, ये इसको ख़त्म करके उनको अपने सीने से लगाया, कुर्ब में जगह दी और उनके दिल में, और फिर इसके साथ ही वो खैर का सिलसिला आगे जारी हो गया। यही आज की सबसे बड़ी ज़रूरत है। और फिर सिलसिला आलिया चिश्तिया, आप देखें सिलसिला आलिया चिश्तिया निज़ामिया में, हजरत ख्वाजा फ़खरुद्दीन फ़ख्र जहाँ दिलवी रहिमहुल्लाह ताला, आप हज पे जा रहे हैं और जब जहाज़ पे बैठने लगे तो एक बीबी ने सदा दी, उसने कहा, हजूर मेरी बेटी की शादी है, घर में कुछ भी नहीं है, कंगाल हूँ, बहुत बुरा हाल है। तो हज़रत ख्वाजा फ़खरुद्दीन फ़ख्र आप जहाज़ से वापस उतर आए और अपना सारा सामान वो जो हज के लिए लेके जा रहे थे वो सारा उसके हवाले कर दी। अपनी अमली सूरत से आपने इस चीज़ को बताया। हज़रत किबला नसीरुद्दीन चिराग दहलवी रहिमहुल्लाह, इतनी बड़ी हस्ती सिलसिला आलिया चिश्तिया निज़ामिया की, तो आप अपने उजरे में मौजूद हैं और एक जो कलंदर था उसका तुराब नाम का, उसने आके खंजर मारने शुरू कर दिए और 12 खंजर मारे आप।
और कैफियत ये है कि उसको रोक भी नहीं रहे और वो खून बाहर जब गया तो फिर पता चला कि ये हाल है जी, खून बह रहा है। तो बाहर से वो मरीज भागे भागे आए, उन्होंने देखा कि सब रोक भी नहीं रहे, तो उन्होंने पकड़ के उसको रोका, उसके हाथ से खंजर थामा, उसको मारने लगे। तो आपने फरमाया इसको मारना नहीं है, जख्म गिनो कितने हैं। तो जख्म गिने गए तो 12 जख्म थे। तो आपने फरमाया इसको 12 तोला सोना दिया जाए। अब अकल इस बात को नहीं मानती, लेकिन उन लोगों ने अमलन करके दिखाया इस अंदाज में। हज़रत ख्वाजा सुलेमान तौसीफ़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह, मशहूर वाकया क्या, वो गुजर रहे थे बेरी के दरख्त से, किसी ने पत्थर मारा और वो पत्थर जो है हज़रत ख्वाजा सुलेमान तौसीफ़ी के लगा, खून निकलने लगा। तो नौजवान घबरा गया, उसने कहा हज़रत मैंने तो बेरी के पत्थर मारा था, ये लग आपको गया। तो आपने फरमाया ये बताओ कि बेरी के पत्थर मारा क्यों था। हज़रत की हज़ूर बेरी के पत्थर तो इसलिए मारा था कि बेरी मुझे बेर दे। फरमाया अच्छा, बेरी को पत्थर लगे तो बेरी बेर दे और ख्वाजा सुलेमान तौसीफ़ी के लगे तो तुझे कुछ भी ना दे, तो मुझसे तो बेरी अच्छी है। सीने से लगाया, खैर अता की, बरकत अता की, और वही सिलसिला खैर जो है वो यहाँ पे भी जारी है। हज़रत क़िबला पीर तरीक़त राबर शरीयत, हज़रत क़िबला सूफ़ी मोहम्मद यूनुस साबिरी रहिमहुल्लाह ताला अला क़ब्रिही व अला जसदिही, आपने अपने असलाफ़ का सिलसिला लिया, साबरिया का सिलसिला लिया, चिश्तिया का, और ये सारे सलासिल ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़ूर की ज़ात बबरकत से चलते हैं। तो इस सिलसिले को आपने यहाँ भी जारी रखा, ये खैर का चमन आबाद किया, जितने कितने ही ऐसे तलबा थे जो फीस भी नहीं दे सकते थे, उनकी फीसें आप अदा करते रहे, उनको कपड़े लेके देते रहे। कितने नौजवान हैं जिनकी पीएचडी तक आप रहबरी करते रहे, उनके लिए आपने लाइब्रेरी यहाँ पे बनवाई, इसी तरह यहाँ स्कूल बनवाया, और कितने ही सलासिल खैर हैं। ये कुतुब आप देख सकते हैं, ये भी खैर का काम है, बरकत का काम है जो उन्होंने जारी किया। और आज उनका खानवादा वो भी उसी आजजी के साथ और इनकिसारी के साथ और उसी तरह वो सारा उनका सिलसिला खैर आगे बढ़ा रहा है।